इसका CFM की रीडिंग नोट कर लें। देख सकते हैं एग्जॉस्ट का, अंदर से देख रहे हैं कितना है। 700 कुछ है। अब बाहर चल के दिखाते कितना है। बाहर में देख सकते कितना है, थोड़ा दूर है इसलिए थोड़ा कम आ रहा है। अभी चल के दिखाता हूँ। 1200 कुछ आ रहा है यहाँ से करने पे।